बेसिकली जो कफ है इसकी टू टाइप्स हैं। एक जो टाइप है वो प्रोडक्टिव है और दूसरी नॉन प्रोडक्टिव। यानी जो एक खांसी की किस्म है ये खुश्क होती है और दूसरी में बलगम आ सकती है, म्यूकस आ सकता है। और अगर किसी तरह की कुछ पेचीदगियां हो तो खांसी के साथ ब्लीडिंग और कुछ और सिम्टम्स भी पेशेंट को हो सकते हैं। ये तो खांसी के बारे में हमने समझा। इसकी जो कॉजेज है जिस वजह से खांसी आती है, इसमें जो कॉमन है वो ये है कि फ्लू यानी नज़ला जुकाम अगर किसी को हो तो इस दौरान पेशेंट को खांसी आ सकती है। इसके अलावा स्टमक प्रॉब्लम्स, जर्ड यानी गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज जो होती है इसमें भी पेशेंट को खांसी रह सकती है। अलावा मल्टीपल कॉजेज हो सकती हैं। इन्वायरमेंट, माहौल की वजह से भी खांसी आ सकती है। आपका जो इन्वायरमेंट है उसके अंदर या तो आपको अगर किसी तरह की एलर्जी है, डस्ट पार्टिकल्स की वजह से आपको हो सकता है। स्मोकिंग हो रही है तो ये भी एक वजह हो सकती है।